हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। सोचा नहीं था कि ऐसा टाइम आएगा कि मैं तुम लोगों के साथ कोई सैड वाली स्टोरी शेयर करूंगा, क्योंकि जब मैंने चैनल शुरू किया था तो मैंने यही सोचा था कि यार तुम लोगों के साथ खुशियां ही बांटूंगा और जो मुझे शौक है गाड़ियों के, मोटरसाइकिलों के, वही वीडियोस बनाता रहूंगा। लेकिन ये वाली वीडियो जो है ये डिफरेंट है और ये वीडियो है मेरे अब्बा अम्मी जो बीमार हो चुके हैं उनकी जो बीमारी की वजह है। तो अगर आपने कोई एंटरटेनिंग वीडियो देखनी है, कोई गाड़ियों की, मोटरसाइकिलों की देखनी है तो आप फिर ये वीडियो छोड़ के निकल जाएं और जाके देख लें दूसरी वीडियोस। बहुत सी पड़ी हैं भाई, 94 वीडियोस आर देयर। तो अभी तक नहीं गए तो मतलब आपने ये वीडियो देखनी है। तो हुआ कुछ इस तरह से था कि जो मैंने वीडियो डाली 2 हफ्ते पहले, जो कैंपिंग के लिए गए थे हम लोग, उस वीडियो की मैंने कोई एडिटिंग नहीं की थी क्योंकि मैं वापस आके हो चुका था बहुत जोर का बीमार। मुझे पहले बुखार हो गया था, फिर मेरे जिस्म में बहुत जोर का दर्द हो गया था यार, पूरा जिस्म मेरा टूट रहा था और इस वजह से मैं फिर गया, क्लिनिक भी गया, जाके मैंने ड्रिप वगैरह लगवाई, इंजेक्शन भी लगवाए, कुछ एंटीबायोटिक्स भी ली और मुझे टेस्ट भी नहीं आ रहा था किसी चीज का, स्मेल भी नहीं मैं कर पा रहा था। तो ये सारे सिम्टम थे कोरोना के, लेकिन मुझे नहीं था पता कि ये कोरोना के सिम्टम है। बाकी मेरे पेट में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी तो मैं फिर 1 हफ्ते में रिकवर हो गया था। जब मैं रिकवर हुआ उसके नेक्स्ट डे ही, मतलब 14 अगस्त का मैंने सोचा था कि मैं मस्त वाली वीडियो बनाऊंगा। पाकिस्तान का झंडा मैंने रखा हुआ था, बाइक पे लगाने का पूरा प्लान था, सिटी में राइड करनी थी, लेकिन वो प्लान फेल हो गया क्योंकि 13 अगस्त को मेरे अब्बू की तबीयत बहुत ज्यादा हो गई थी खराब। मेरे अब्बू एक बड़े ही फिट बंदे हैं, 48 ईयर उनकी एज है, उनको कोई बीमारी नहीं है, कोई उनकी मेडिकल हिस्ट्री नहीं है, ना वो स्मोकिंग करते हैं ना कुछ। तो मेरे अब्बू को हो गया पहले बुखार, और बुखार में भी मेरे अब्बू डॉक्टर के पास नहीं जाते, बड़े सिंपल वाले बंदे हैं यार। जिस्म पूरा उनका दर्द करना शुरू हो गया और उनके पेट में हो गई प्रॉब्लम, मतलब वो कुछ भी खाते थे तो उल्टी आ जाती थी, लेकिन उल्टी होती नहीं थी, तो पेट में वो कुछ खा ही नहीं पा रहे थे, काफी ज्यादा वीकनेस हो गई थी। और पहली बार मैंने जिंदगी में अब्बू को देखा कि उन्होंने मुझे कहा कि मुझे डॉक्टर के लेके चलो। फिर मैं उनको डॉक्टर के लेके गया। पहले हम लोग प्राइवेट हॉस्पिटल गए, हॉस्पिटल का नाम है बदर अल समा। तो अगर आप ओमान में हो तो आपको बदर अल समा के बारे में बेहतर पता होगा। ये जो हॉस्पिटल है ना यार, इसको तो मैं चोर हॉस्पिटल नाम दे चुका हूँ ऑलरेडी, तो इस पे मैं वीडियो बनाऊंगा बाद में। अभी टॉपिक आउट ऑफ टॉपिक हम जा रहे हैं। तो 3 दिन बदर समा जाने के बाद भी कुछ इंप्रूवमेंट नहीं हुई, सेम वही 3 दिन से कोई खाना नहीं खाया उन्होंने और पेट में प्रॉब्लम ज्यादा होती गई। और फिर मैं उनको लेकर चला गया गवर्नमेंट हॉस्पिटल, सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल, जो कि ओमान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। उन्होंने जाते ही वहाँ पे एडमिट कर लिया अब्बू को। फिर उन्होंने कोरोना टेस्ट किया, कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। तो तब मैं भी शॉक्ड था, अब्बू भी शॉक्ड थे कि यार कोरोना टेस्ट, सीरियसली। मैं वो बंदा हूँ जिसने कोरोना को सीरियस लिया ही नहीं था। मास्क में क्यों पहनता था? क्योंकि मुझे पुलिस का फाइन का डर था बस। तो शायद पहले मुझे कोरोना हुआ, फिर मेरे अब्बू को आगे लगा कोरोना। तो अब्बू मेरे हो गए एडमिट। आज अब्बू को हो चुके हैं 3 हफ्ते। तो मेरे अब्बा को उन्होंने ऑक्सीजन वगैरह लगाए और 3-4 दिन वो नॉर्मल वार्ड में रहे। 5वें दिन वो चले गए आईसीयू में क्योंकि उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। डॉक्टर्स कह रहे थे कि कंडीशन बहुत क्रिटिकल है और आप दुआ कीजिए। आईसीयू से वो वेंटिलेटर पे चले गए और वेंटिलेटर लगे हुए उनको आज हो चुके हैं 8वां दिन। आज 8वां दिन है उनका। अभी तक उनके मुंह में उन्होंने ट्यूब डाली हुई है और उनको ऑक्सीजन दे रहे हैं। पहले ऑक्सीजन 100% वो मशीन के थ्रू ले रहे थे, फिर 80% पे आए थे, फिर 60 पे आए थे और अभी अल्हम्दुलिल्लाह 40% पे हैं। अभी 30 मिनट पहले मेरी डॉक्टर से बात हुई और डॉक्टर ने कहा है कि माशाल्लाह से बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट है और कल शायद वो जो ट्यूब लगी हुई है वो ट्यूब निकाल देंगे। अब्बू तो चले गए हॉस्पिटल, वो हो गए एडमिट, घर में हो गई प्रॉब्लम, सब परेशान। और फिर मेरी अम्मी भी हो गई बीमार। तो कल थर्सडे था, पिछले थर्सडे अम्मी को मैं लेके चला गया सेम हॉस्पिटल और मुझे 90% यकीन था कि अम्मी को भी कोरोना वायरस हो चुका है। तो अम्मी की हालत इस तरह थी यार कि जब मैं उनको व्हील चेयर पे बिठा रहा था तो व्हील चेयर पे बैठने के बाद वो बेहोश हो गई थी। तो फिर हमने बेड मंगवाया, बेड के थ्रू उनको हमने वार्ड तक पहुंचाया था और अभी तक अम्मी हॉस्पिटल में ही हैं। अभी तक वो भी डिस्चार्ज नहीं हुई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी की तबीयत बहुत ज्यादा बेहतर है और अभी उनको जो ऑक्सीजन लगा हुआ है 1% पे लगा हुआ है बस। तो शायद 1-2 दिन में वो डिस्चार्ज हो जाएंगी। घर में सुकून तो रहा ही नहीं है, क्योंकि सुकून घर में तभी है जब माँ बाप घर में होते हैं। अगर माँ बाप नहीं है घर में तो कोई सुकून नहीं है भाई। थर्सडे की सुबह मैं अम्मी को लेके गया था हॉस्पिटल और थर्सडे की शाम तक मैं उनकी वार्ड के बाहर बैठा रहा और मेरा कोई घर आने का दिल नहीं कर रहा था। मैं सोच रहा था कि मैं आज यहीं पे सो जाऊंगा चेयर पे। ये कुछ ऐसी पिक्चर थी मेरी और इवन मैं रो भी रहा था, क्योंकि माँ बाप जिंदगी में सब कुछ होते हैं यार। माँ बाप से बढ़ के आपकी लाइफ में कोई होना भी नहीं चाहिए। मेरे अब्बा की अगर बात की जाए तो ऐसा 2 बार हुआ है उनकी लाइफ में। एक बार 2012 में हुआ था जब उनका एक्सीडेंट हुआ था, बहुत सीरियस वाला। वो दुबई जा रहे थे और सामने से गाड़ी वाले ने हिट किया था सिंगल रोड पे। तो जो सामने वाला गाड़ी वाला था वो इवन लैंड क्रूजर थी और वो ऑन द स्पॉट उस बंदे की डेथ हो गई थी। और अब्बू का यहाँ से पूरा वो चिर गया था, ये नब्ज यहाँ से कट गई थी जो दिल की नब्ज जाती है। तो वो बहुत बड़ी सर्जरी थी। फिर उनका शायद वो बाजू काटने का भी उन्होंने सोचा था एक बार कि शायद हमें काटना पड़ जाएगा खून रोकने के लिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब्बू ने वो चीज सर्वाइव कर ली थी और मुझे उम्मीद है कि मेरे अब्बू जो हैं वो ये चीज भी सर्वाइव करके फिट होके वापस घर आ जाएंगे। कोरोना एक ऐसी चीज है यार जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अगर डॉक्टर्स के पास जाओगे तो वो क्या कहते हैं कि आप पैराडोल खाओ, जब बुखार हो जाएगा, अगर ज्यादा सीरियस हो जाओ तो हॉस्पिटल आ जाओ। हॉस्पिटल में वो क्या करते हैं, अभी मेरी अम्मी 1 हफ्ते से हॉस्पिटल में, वो बताती हैं जब उनकी तबीयत ज्यादा खराब होती है तो उनको ऑक्सीजन
ऑक्सीजन लगा देते हैं और बाकी एंटीबायोटिक्स लग रही हैं और कुछ पेनाडोल वगैरह भी लगा रहे हैं। वो आपका अपना इम्यून सिस्टम है जो कि कोरोना के साथ फाइट करता है, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, एंटीबायोटिक्स पे कोई असर नहीं करती भाई। लेकिन अगर आपको या आपके अम्मी अब्बू को कोई सिम्टम्स वगैरह हैं तो आप सिर्फ एक काम करो, वो ये करो कि भाई उनको घर में क्वारंटाइन कराओ और ये चीज आप लेके आ जाओ घर में, पल्स ऑक्सीमीटर इस तरह हो जाएगा ऑन, शायद अभी नजर नहीं आ रहा होगा, और इस पे आप उनकी हर वक्त चेक करते रहो पल्स SpO2। अब ये जैसे मैंने अभी लगा ली है, हाँ अभी मेरा क्या है 96, 97, 95 भी हो जाए कोई मसला नहीं है, लेकिन 92 से बिलो नहीं होना चाहिए। अगर 92 हो जाएगा तो फिर मसला है भाई। लेकिन मेरी अम्मी का ये 95 ही था, लेकिन उनका ब्लड प्रेशर लो था तो इस वजह से वो एडमिट हो गई थी। तो ये जो कोरोना नहीं है, हर इम्यून सिस्टम को अलग तरह से ये डैमेज करता है। किसी को पेट में प्रॉब्लम होती है, किसी को बुखार हो सकता है, किसी को यहाँ पे गले में दर्द है। और अम्मी को क्या था, सांस नॉर्मल थी, SpO2 जो था वो नॉर्मल था उनका, लेकिन फिर भी वो कह रही थी कि मुझे सांस की प्रॉब्लम है और मुझे दर्द हो रहा है इधर। तो एट द एंड थैंक यू वेरी मच, थैंक्स टू ऑल ऑफ यू यार, जिन लोगों ने दुआएं की, जिन लोगों ने नफल पढ़े, और नफल जिन्होंने पढ़े ना, मैं दिल कर रहा है कि यहाँ से खींच के ना तुम लोगों को यहाँ लगा लूँ अपने गले। बाकी मिलते हैं फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, कोई एंटरटेनिंग वीडियो शायद, इंशाल्लाह कभी ना कभी। ओके बाय।